देश में एक और ट्रेन हादसा हो गया। आप इस वीडियो को देखें। ये वीडियो छत्तीसगढ़ से आया है। छत्तीसगढ़ में बड़ा रेल हादसा हो गया। पैसेंजर ट्रेन ने मालगाड़ी को पीछे से टक्कर मार दी। इस हादसे में कई लोगों की मौत की खबर आई है, कई लोग घायल हो गए। लोगो पायलट ने रेड सिग्नल इग्नोर किया था, इस वजह से ये हादसा हुआ। जब ट्रेन स्टेशन के पास पहुंची उस वक्त सामने वाली लाइन पर एक मालगाड़ी पहले से खड़ी थी। ट्रेन की पायलट ने रेड सिग्नल इग्नोर किया और सामने खड़ी मालगाड़ी के पिछले हिस्से से टकरा गई। आप इस वीडियो में देख सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा, लाइक और फॉलो जरूर करें।